वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वाहेगुरु जी की फतेह। जी जी बहुत बहुत स्वागत करती है मैं सरदार उज्जवल सिंह जी होना दा एक पानी चैनल दे उते। अज सरदार उज्जवल सिंह जी ने जेड़े एहे त्राल दी संगत दे रूप दे विच, संगत दे तौर दे उते गुरु नानक पब्लिक स्कूल जेड़ा त्राल विखे है ओदे उपर अपने विचार सांझे करन दे लई साडे नाल जुड़े हुए ने, क्योंकि लगातार अपने पिछले काफी दिनों तो देख रहे सीगे कि प्रिंसिपल और उत्तों दी जेड़ी हुण कमेटी है जीपीसी पुलवामा त्राल दी, उन्हां दे विच आपस दे विच जेड़े कुछ प्रिंसिपल नूं बदलन नूं लैके ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਤਕਰਾਰ ਚੱਲਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਬਦਲ ਕੇ ਹੀ ਛੱਡਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਔਰ ਸੰਗਤ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਸਰਦਾਰ ਉਜਵਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਬਤੌਰ ਸੰਗਤ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜੀ ਵੀਰ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਵਾਮਾ ਵਿਖੇ ਆਪਣੀ ਸੇਵਾ ਵੀ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸੰਗਤ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਜਨਰਲ ਨਾਨਕ ਪਬਲਿਕ ਸੈਕਟਰ ਸਕੂਲ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਪੁਲਵਾਮਾ ਦਾ ਮੁਕਰਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੀ ਮੈਨੂੰ। ਜੀ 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 ਵੀਰ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਪਿਛਲੇ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹਟਾਉਣਾ ਹੈ ਤੇ ਨਵਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਉੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੇ ਨੇ, ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, ਨਵੀਂ ਬਣੀ ਜੀਪੀਸੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮੇਟੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸਰਕੂਲੇਟ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਆਪਣਾ, ਔਰ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਬਦਲਣਾ ਹੀ ਬਦਲਣਾ, ਜਦਕਿ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਆਪਣੀ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਨੀ ਆ। ਹੁਣ ਇਸ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ? ਸੁਣੋ ਦੀਦੀ ਜੀ, ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੋੜਤਾ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀਪੀਸੀ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਆਈ ਹੈ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਬੇਬੁਨਿਆਦ ਮਨ ਗਲਤ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਨਾ ਮਿਲੇਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਦਸਵੰਧ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਪਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜੀਪੀਸੀ ਹੈ ਇਹ ਕਿਉਂ ਕਰ ਪਾਏ। जी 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 वीर जी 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 ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਤਤਪਰਨ ਪਤਾ वीर ਨਹੀਂ जी, थोड़ा ਕੁਝ ਬੰਦੇ थोड़ा प्रेम, ਜੀਪੀਸੀ थोड़ा ਦੇ ਵਿੱਚ प्रेम वीर जी ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੇਸ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਫੇਸ ਕੱਟਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ वीर जी ਤੁਹਾਡਾ। वीर जी ਫੇਸ ਕੱਟਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਫਰੇਮ ਨੂੰ थोड़ा ਫੇਸ ਤੇ ਕਰੋ थोड़ा। जी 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 ਠੀਕ ਹੈ वीर ਸਰ। जी जी वीर जी स्टार्ट करो। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। जी ਬੋਲੋ जी बोलो ਤੁਸੀਂ वीर जी। ਦੀਦੀ, ਸਾਡੇ ਤਰਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 33 ਪਿੰਡ ਹਨ। 33 ਪਿੰਡਾਂ ਦੀ ਦੇਖ ਕਮੇਟੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਪੂਰਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੁਝਾਅ। ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਇਹ ਬਦਸਤੂਰ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਰੈਕਟਰਲੈਸ ਨਹੀਂ ਹਨ। ਅੱਛੇ ਵਿਅਕਤੀ ਹਨ, ਦਸਵੰਧ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਕੂਲ 10 ਵਜੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਇਹ 9 ਵਜੇ ਗੇਟ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਆਪਣੇ ਜੇਬੋਂ ਸਾਰਾ ਖਰਚਾ ਕੇ ਵੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੋਏ। ਪੁਰਾਣੀ ਜੀਪੀਸੀ ਨੇ ਬੜਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰਕੇ ਡਾਕਟਰ ਰਵੀ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰਧਾਨ, ਸਰਦਾਰ ਦੀਦਾਰ ਸਿੰਘ ਸਕੱਤਰ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਸਮਾਜਿਤ ਕਰਕੇ ਸਰਦਾਰ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਦੁਬਾਰਾ। ਪਰ ਕੁਛ ਚੋਲੀ ਚੁੱਪ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਹਨ ਜੀਪੀਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਕੁਛ ਬੰਦੇ ਵੀ ਹਨ, ਉਹ ਬੜੇ ਤਤਪਰ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪ੍ਰਗਟਣ ਦਾ। ਪਰ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਜਾਣਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰੋਪੇ ਦੇ ਕੇ ਚੰਗੀ ਆਨ ਤੇ ਸ਼ਾਨ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕਰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ। ਪਰ ਕੁਛ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਜ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾਮ ਨਿਹਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਾਡੀਓ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਮਾਸਟਰ ਗ੍ਰੇਡ ਵਿੱਚ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਏ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ 100% ਹਰ ਵੇਲੇ ਨਿਕਲਿਆ। ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਤਾਲੀਮ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਇਸ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਹੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਪਰ
कुछ बंदे ने 40 चुप व्यक्तियों ने यह उपराला किया है। मेरी एक बेनती है सारे पिंडा की देख कमेटियां बुद्धिजीव ते पेरेंट बुला के एक मीटिंग बोर्ड हाउस की जाए तो उस अपनी राय ली जाए कि प्रिंसिपल करना है या रखना है। इस टाइम जो कदम सीजन चल रहे हैं अजकल इस सीजन में प्रिंसिपल करना बिल्कुल गलत होएगा। जो प्रिंसिपल सोना काम कर रहा है रिजल्ट अच्छा आ रहा है ते बच्चे दस्ताना पहन के गुरसिक्खी का प्रगटावा होंगे स्कूल दे विच बच्चे नूं मीट वगैरह लैण दी कोई इजाजत नहीं है। इस प्रिंसिपल नूं असीं गलत आखीए क्यों सारे पिंडां दी देख कमेटियां नूं बच्चे बच्चे नूं पुछो पेरेंटां नूं पुछो देख कमेटियां नूं पुछो बुद्धिजीवां नूं पुछो। बच्चे फी भी बकाए पैसे भी बकाए पर अपने जो वो डॉक्टर रवि सिंह ने बच्चे की मास्टर की पे दी है दीदार सिंह सकत्र साहब ने अपने एक्स प्रेसिडेंट एक्स सकत्र अपने जेबो पैसे कट के प्रिंसिपल साहब नूं स्कूल दी मास्टर दी पे देण दा उपराला कीता नाल दित्ता है। जे बंदे नूं असीं क्यों गलत आखी इह जे प्रिंसिपल जिहड़ा बीबा प्रिंसिपल है गुरमुख प्यारा है लैक्चरर रिटायर होए ने बड़िया बच्चे की बड़े कदर करते ने पेरेंट्स की कदर करते सानू इस ते पूरा एक्शन लेना चाहिए। तुहाड़ी याद वास्ते मैं फिर दस देव कि तुम कृपा करो खर्चा असी देंगे बोर्ड हाउस में तुम किसे दिन आओ सानू भी बुलाओ देख कमेटी बुलाओ ते उते खर्चा असी देंगे तुम उते फैसला लो। वीर जी देखो ये बच्चे की पढ़ाई का भी हुण हैगा इस दे नाल जिदा बच्चे कह रहे ने प्रिंसीपल नूं असी नहीं जान देना चाहते पर कमेटी का यह कहना कि असी डिजिटल करना चाहते हैं सारा कुछ नवीं तकनीक लैके आना चाहते हैं कि सब कुछ जी ये एकदम नहीं हो सकता है। ये चौधर पौने की होश है कुछ बोलते हैं इन्होंने अपने बच्चे कि तुम दसो जो स्कूल साढ़ा एक बोर्डिंग हाउस भी स्कूलों में एक खालसे का स्कूल है सानू इसकी हौसला अफजाई करनी चाहिए ना कि हौसला चिकना है। इन्होंने अपने बच्चे कॉन्वेंट स्कूलों में जा रहे इतने गरीब बच्चे बेचारे जिन्हों की फीस जेबों भी प्रिंसिपल साहब आप देने अगर रोल कट गया यूपीसी के मेंबर जे रोल कट गया जे तो रोल कट गया इस विच भी कुछ जीपीसी के नालायक बंदे ने ग्रामर स्कूल के विच अपने बच्चे पाए ने सामने उसने भी बहुत दुख की गल है। एक स्कूल बोर्डिंग हाउस सिखा का है गुरु नानक देव जी के नाम से इस पर भी एक कमेटी दबा लाने लगी है। अगर ऐसी गल हुई तो दो व्यक्तियां केवल जेडे अपने आप नडियो कहते हैं वो मास्टर ग्रेड रहे मेरे पिता जी जनरल सकत्र रहे पहले भी जिन्होंने 14 साल जिन्होंने नियुक्ति की है सरदार सुरेंद्र सिंह जी की सू कई प्रॉब्लम ही नहीं आई। डॉक्टर मोहन सिंह शान सर निर्मल सिंह जी मास्टर गुरचरण सिंह ये व्यक्ति सन जिन्होंने नियुक्त किया 14 साल बदला चाहिए समय समय से प्रिंसिपल पांच या सात साल बाद प्रिंसिपल करनी चाहिए उस गल से बिलकुल मान रहे हैं लेकिन इसका भी कोई ढंग है हर चीज का कोई ढंग है किड़े तरीके नाल प्रिंसिपल अलविदा करना है हौसला अफजाई करनी है ओदे घर जाना है पर कुछ बयान असि कल उत्थे गए सी असी हर चीज देखी है ये कहते सी कल एडमिशन गलत है कोई चीज गलत नहीं है अकाउंट चक्की अस चक्की अकाउंट
जी बिल्कुल जरूर कह नहीं सकता। वीर जी, और हुण इस कहेंगे चीज का कहेंगे किदा ड्राइवर को क्या सोल्यूशन, पैसा मतलब घट तुसीं देंगे, किवें देखदे हो कि नहीं इहदा हल की निकलना चाहीदा ते किवें निकलेगा? गल सुनो मेरी जी दी, तुसी सानू बहुत गौरव फख्र ते माण है तुहाडे च, जिहड़ा तुसी चैनल इकबानी चैनल सिक्खां दी आवाज उच्ची लै रहे हो, असी उस वास्ते तुहानू मुबारकबाद देते हैं। तुसी जी सोचो हर चीज का कि कोई ना कोई ढंग है, जे प्रिंसिपल नू कढ़ना है उसका भी कोई ढंग है। देख कमेटियां जी सदियां जा, अपने दो महीने बीत के पता चला कि क्या हो बुद्धिजीवियों रहा है, पैरेंट्स नू सदे जाए, पैरेटर्स नू सदे जाए, उते देखांगे जी की लिखे की हाल निकलेगा। जी भी मतलब तुहाडा इहो कहना है कि एक कली जीपीसी खुद बिल्कुल जिवें हुण एक पासे कह रहे ने कि प्रिंसिपल नु बदलना चाहिए, दूजे पासे प्रिंसिपल नु नहीं बदलना चाहिए, है ना? हुण इहदे विच एक सांझी कमेटी बने, ओहदे विच बैठ के पेरेंट्स भी होण, ठीक होर भी बुद्धिजीवी होण, है ते जी फैसला जी निकलेगा। जी साडा बिल्कुल साडा मन तो जड़ा है यही है, दोवें तो कोई अल्टरनेटिव कमेटी आए जिहड़ी इस दे विच देख कमेटियां दे कमेटियां फैसला लेन, तुहानू पेरेंट्स हां भी असीं सदा पत्र देंगे। हर पेरेंट आन तां जाके ये जो जी वादी आया सिक्खां दे स्कूल बदनाम किया जा रहा है, असीं इस वक्त मुसलमानों के बच्चे कोल बच्चे डाइवर्ट हो कोई रहे गल नहीं कर सकते, साड़ी बेइज्जती हो रही है, गुरु जानता है। कृपा करो तुसी इस विच इस इनिशिएटिव पॉइंट। लो, कुछ ना कुछ हल करो। अगर प्रिंसिपल नू करना भी है नहीं करना तो कोई ढंग आज है, 45 आ पर गए साड़ा साड़ी गर्दन जाएगी जाएगा प्रिंसिपल साहब नू इस बेइज्जती दे नाल, ऑपरेशन असीं करवाए करना जा रहे नहीं। सारे पास दी वीर जी, हुण अब इनिशिएटिव इतने संगत इनिशिएटिव, जिवें तुसीं क्या बुद्धिजीवी है, ये सारे रल के किसे मसले दा हल निकल सकदा वा? मेरे एदा दो जी जी मेरे बताना मेरे को मेरे पिंड के जी प्रधान बैठे, तुम उन्होंने हां विचार ही सोचो। थोड़ी बोल। वाहिगुरु जी खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वाहे खालसा फतेह हाँ जी। जी वीर जी, तुसीं इस मसले जी ते की कहोगे? असि इस मसले ते यही कहोंगे कि अगर कोई बंदा काम कर रहा है, कोई शिकायत नहीं, हाँ कोई जी कुछ नहीं, ठीक है ना, ते उन्होंने जी रिजल्ट भी ठीक है तो बच्चे भी जी आने ने, बच्चे भी जान जी पास होने ने, और पोजीशन वाले के पास हो गए ने ना 2-4-5 सालों में, ते असन जरूरी जी क्या वो चेंज करन दा। हाँ जे इन्हां ने कोई ए जड़ी नवी होना आई जे जीपीसी, इन्हां ने कोई अपना नवा लेना होना, कोई नवा है ये गल नहीं, ते कोई सानू कोई परेशानी नहीं, साडे बच्चे वीर आवे। जी, हाँ जी लेकिन वो कह रहे ने कि नहीं, वो कह रहे ने तुसी सानू कोई अपनी मर्जी दा सजेस्ट करन, सानू प्रिंसिपल साहब दसन, या सानू कोई होर अपनी मर्जी दा दसे, असी उन्हां नू लैके मैं आवांगे। कहना कि एक ही गल साड़ी ये अर्ज है कि एक ही बंदा थोड़ी करेगा या कमेटी थोड़ी करेगी, एक गल सुनो, जी एक करनगियां दे कमेटियां। साढ़े तकरीबन 34-35 पिंड ने थे, अच्छा 45,000 आबादी, ते उन्होंने सदन जी जो उन्हें करना चाहना, एक दो बंदे करेंगे तो वो सानू मंजूर नहीं, बस बिल्कुल, क्योंकि ऐसा बंदा सानू मिलता नहीं कितने। ये पढ़िया लिखा ऑनेस्ट बंदा और लेक्चर है, रिटायर होता, दूजा ये 10 मन देंदा, इन्हें सारी फैमिली 10 मन दे करती है। बिल्कुल जी बिल्कुल बिल्कुल दीदी, जी साढ़े त्राल की जी आबादी है नियर अबाउट 45,000 है, जी सरदार जी ने जे हाँ 33 जी 33 पिंड जे प्रिंसिपल बदलने की कोशिश कर रहे हैं, मैं तुम्हें फिर कहूंगा संगत संगत ने अप्रूवल है दे कमेटियां नु सदन, ते बुद्धिजीवियों नु सदन, पेरेंट्स नु जी सदन, साढ़े डॉक्टर ओपी सिंह जिहड़े मैनू कल मिले सी, उन्होंने भी मैं थोड़े नाल रूबरू आने का समा दिता है, मैं उन्होंने धन्यवादी हाँ, वो इस वक्त ड्यूटी पे हैं। पर एक गल दसा मैं तुहानू, जे मैं फिर कहां जे तुसा प्रिंसिपल नू जीपीसी बदलना चाहनी है, सिर्फ संगत नू सदा पत्र दे, उस बाद वोट लगवाएगी पूरी, कि प्रिंसिपल प्रिंसिपल जरा है बदल का कोई अधिकार नहीं है, पेरेंट आएंगे साढ़े
मोदी जी आएंगे, बिल्कुल सारी पढ़े देख मिट लोग हैं, जाएगी, पढ़े लिखे लोग आएंगे, वो अपने सुझाव देंगे, एकमनेशन के बाद वो भी जो एकमनेशन सेशन एकमनेशन खत्म होएगा तब हाँ जाके सेशन मीटिंग बुलाई। सेशन ये बिल्कुल दो जी व्यक्तियां प्रिंसिपल के पीछे लगी, सारी जीपीसी नहीं है, असि सारे नु दोष क्यों दी। पर फिर मैं एक बार गल दोबारा कहूंगा, ये साढ़े वास्ते खुशकिस्मती है कि साड़ी भैन इस चैनल रूबरू होके सिखां दे जिहड़े अगर तरह मसले सजा भी दे रहे हैं उभारे से जा कोई मारो उभारे जा रहे हैं, उस वास्ते असि इधर धन्यवादी जी हूं। तुसी इधर आओ, बिल्कुल भी नहीं, और थोड़ा साड़ी कोशिश यही है, साड़ी कोशिश यही है कि जेड़ा मसला एदा हल निकले, और जो भी बच्चियां दे लई जो सही है सही सिद्ध हो सकता है वो होवे, जो पेरेंट्स दे लई सही है वो होवे, बिल्कुल जो बिल्कुल बच्चे स्कूल दे वाले लई बिल्कुल सही है वो होना चाहिए है ना। बिल्कुल ते दीदी बाकी एदा हल जी बिल्कुल इधर एक दौरा मारो, साढ़े वास्ते बड़ी खुशी होएगी। निघा स्वागत तुम्हारा होएगा, मेरा नंबर तुसी नोट कर लियो नहीं, ते मैं मैनू सदा पत्र दियो, तुम्हारे स्वागत के वास्ते असि पहले अग्गे हाजिर होंगे, कृपा करियो। बिल्कुल नहीं जी, असि बिल्कुल आप कहने हैं कि बाणी चैनल सब का साझा चैनल है, तुसी खुले तौर के उत्ते अपने विचार रखे ने, आप जीपीसी कमेटी के भी विचार सुने ने, जेडे जिन्हां दे वल्लों ये कहा गया कि असि डिजिटल करके स्कूल नू बदला करना चाहुंदे आ, प्रिंसिपल सर दे विचार रखे ने। बिल्कुल भीर जी, किसी नू किसी किस्म का कोई नहीं है कि असी या किसे कोई जावे तो जीपीसी आके भी अपने विचार रखे, सारे दे लिए ये खुला प्लेटफॉर्म है, तुसी कदो भी आके अपने विचार रखो, और जी विचार है जेड़े कौम दे भले दे लिए होन, आपां नू यही कहने जी कि संगत बिल्कुल संगत बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल सर, मैनू कोई लालच नहीं है ना सर, बिल्कुल किसी किस्म की लालच नहीं। मेरे मेरे पर मैं रेंज जी अफसर रिटायर होया था परसों कुछ दिन पहले, मगर जी साड़ी जी जी यही एक गुजारिश है कि सिक्की प्यार नू मोहब्बत सिक्की दे बूटे नू प्रफुल्लित रखो, यह जी मुसलमानों के साड़ी बेइज्जती हो रही है। एक स्कूल है गुरु नानक स्कूल, इसके जेड़ा पहले गुरु भी नानक देव जी दे नाम नाम से से चल रहे हैं, संबंधित साड़ा है, नक है इस विच साड़ा नक है, इस विच वाद विवाद नहीं होना चाहिए। जी बिल्कुल जी बाकी वीर जी, और काम करो ना, और जरूर जानना भी चाहिए, और इंतजार जानना, कर और रहे काम हाँ करना कि भी जल्द तो चाहिए, जल्द इस हाँ मसले का जेड़ा हल और निकल जल्दी जल्दी आवे। काम करो। असि चाहने थे एक गुरुद्वारा हॉस्पिटल मैनेजमेंट होए क्वेश्चन कुछ गुरुद्वारा वास्ते, कोई मैनेजमेंट मैनेजमेंट चंगी मैनेजमेंट होए, ऊपर उपराला करिए। हाँ इलाके ये असि इधर भी कर दो गुरुद्वारे वास्ते सोच रहे हैं, ये सिर्फ वाद विवाद वास्ते खड़े हो गए। बाकी मैं थोड़ा बड़ा कुकर हाँ पर खादम हाँ, जिन्होंने मैनू पहले अपने भी जाना हो चलो नाल मिलन तो दे चैनल से बोल दो चैनल से और बैठ बोलने के दी रेस्ट पूरा हक जी दिता है। बहुत बहुत जी बिल्कुल बिल्कुल, धन्यवाद हर एक नु मौका दिने जी आपां, सारे दा सांझा प्लेटफॉर्म है, तुसी अपने विचार सांझे कीते ने, इहदे लई धन्नवाद बिल्कुल है, और बिल्कुल उम्मीद करदे हां जल्दी इस मसले दा जेड़ा हल भी निकल जाएगा। जी वीर जी, कुछ होर सुनेहा देना संगत नु? बस एकता रखनी एकता चाहिए, सिर्फ एकता होनी चाहिए, हालात ऐसे क्या ऐसे जी हालात चल वीर जी रहे बिल्कुल, ऐसे असली तलवार यही की अरदास चाल को करदे हां जाना, जी, चढ़ी कला बिल्कुल चढ़ी वीर जी कला। जी बहुत बहुत धन्नवाद जी, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी की फतेह।